अरे रऊफ भाई ये क्या बला लेके आ गए भाई? भाई बनाना लैंप लेकर बनाना आ गया। लैंप, क्या हाँ। बात है भाई। ये देखिए, ये मोबाइल है। ओके अभी इसको मैं इस पे रखूंगा ठीक है। तो ये अपने आप देखिए क्या चार्जिंग बात भी है, करने क्या लग बात जाएगा है ये। भाई, क्या बात मतलब है। आपका मोबाइल अगर मोबाइल वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट करता है बिल्कुल, तो बिल्कुल आपका भाई। 2 in 1 काम भी हो जाएगा। डिजाइन भी हो जाएगा, कलर भी चेंज हो जाएगा और लैंप चार्जिंग भी हो करेगा। जाएगा और चार्जिंग भी हो प्राइस जाएगा। की बात कर लेंगे। प्राइस पॉइंट की बात करें तो ओनली 1100 रुपीज में मिल जाएगा। 1100 रुपए में? 1100 रुपए में मिल जाएगा भाई। ठीक है, आइए फटाफट विजिट करिए मुंबई डिस्काउंट बाजार में और दिए गए नंबर पे फटाफट कॉल करिए और ऑनलाइन बुकिंग कर सकते हैं। ऑनलाइन बुकिंग भी अवेलेबल है। थैंक यू सो मच।